फिर तन के जिस मृतिका से यानी जिस भूमि से आप उस औषध को ग्रहण करने जा रहे वो तन अच्छी का होनी चाहिए वरना वहाँ पर, पर कीचड़ है निष्ठा है कचरा है या फिर जल गया है रक्षा है तो वहाँ का जो प्रदेश है वो अगर मन को मंगलमय पवित्र अच्छा न लगे कुछ उसमें से आपको देखने के बाद आपका मन विदास हो जाए तो ऐसे मृतिका से ऐसे देश से आपने औषध ग्रहण नहीं करना चाहिए सन मृतिका का अर्थ है जो जहां पर जाने के बाद आपको लुक एंड फील अच्छा ना लगे कुछ कुछ होता है जैसे हम आजकल वहीव कहते हैं कि कुछ क्षेत्र में जाते ही हमें अच्छे वाइब नहीं आते कुछ क्षेत्र में जाने पर अच्छे वाइब आते हैं कभी कभी कुछ मंदिरों में प्रार्थना स्थलों में, में अच्छे वाइब नहीं आते और कभी कभी किसी के घर में जाते तो भी अच्छे वही बात है ये ये डिपेंड कि वहाँ का आसपास का आसमंत कैसे उस पर वो निर्भर करता है कि हमें ये सन लगे या दुर् लगे हा? सन का अर्थ है अच्छा सत्कर्म सन्मान वैसे सन तो अच्छी मृत्यिका से और शुचि वहाँ पर स्वच्छता लुक एंड फील है आपके मन पर उसका क्या चित्र तैयार होता है वो है और सूची ये फिजिकल स्वच्छता है कि वहां पर कूड़ा प्रकट नहीं पड़ा है प्राणियों की निष्ठा नहीं पड़ी है रक्त मांस नहीं पड़ा है कोई कलेवर जो है मृत जानवर का वो नहीं पड़ा है एटे तो सूची जो है ये फिजिकल है और सनमृत्यु का ये जो है ये आपको वहां पर जाकर उस पूरे क्षेत्र का जो एक आपके मन में इंप्रेशन होता है चित्र तैयार होता है वो सनमृत्यु के शुचो और अमुक अमुक वर्जित देशे यहाँ पर स्थान क्या है देश उसकी सप्तमी क्या है देशे इसलिए सारे के सारे शब्द जो है वो सप्तमी है धनवे साधारणी समय समृद्धि के शुचि शब्द की सप्तमी शुचौ जैसे रात्रि की रात्रो वैसे शुचि की शुच शुच देशे आगे देखिए वर्जिते वर्जिते देशे क्या क्या वर्ग होना चाहिए उस देश में देश का अर्थ आप पूरा भौगोलिक एरिया मत लीजिए वो एरिया जहां से आप औषध ग्रहण करने जा रहे हैं उस स्थान के आसपास का चार हाथ का दस हाथ का एरिया जो आपकी दृष्टिगोचर है आसपास विचरित युग मात्र का युग मात्र का अर्थ क्या है चार हाथ फिर श्मशान वर्जित चैत्य वर्जित आयतन वर्जित स्वभ्र वर्जित और वल्मीक वर्जित ऐसा वो देश होना चाहिए यानी स्मशान से प्राय औषध का ग्रहण न करें क्योंकि वहां पर पवित्र नहीं लगता है मंगल नहीं लगता है मन को अप्रसन्नता आती है एक अत्यंत दुखमय इस प्रकार का वो स्मृति देने वाला स्थान होता है और दूसरी बात फिजिकली भी जहां पर स्मशान में शव जलाए जाते हैं तो शवजन्य धूम जो है वो उस आसपास के वनस्पतियों परसो अरभ हो सकता है इसलिए भी वो वज है फिर चैत्य चैत्य का अर्थ है एक पूज वृक्ष उस सामाजिक का काल में कुछ संदर्भ होते हैं जो आज उपलब्ध नहीं है तो या बुद्धालय ऐसा भी एक उसका पर्यायी शब्द दिनचर्या के अध्याय में आता है तो ग्रहाभिष्ट वृक्षा अभी कुछ कुछ वृक्षों पर ग्रह यानी भूत रहते हैं ऐसे हमारे यहाँ की सामाजिक मान्यता है थी तो मुंजाबा इस तरह से आज भी ग्रामीण भागों में इस प्रकार की मान्यता होती है तो जो वृक्ष इस प्रकार से ज्ञात है कि भाई इसको ग्रहा निष्ठित कहा गया है तो जो लोकापवाद से ग्रस्त है ऐसे वृक्ष से औषध का ग्रहण नहीं करना चाहिए आयतन आयतन का अर्थ है वजह स्थान जहां पर प्राणी मारे जाते हैं खाद्य के लिए लकली के लिए, के लिए, के लिए। ऐसे स्थानों पर मटन मार्केट है मच्छी मार्केट है चिकन का जहां पर व्यवहार होता है तो ऐसे जहां पर रक्त मांस अशुचिता विष्ठा इनका वहां पर आसमत में प्रसार हुआ है ऐसे जगहों से औषध का ग्रहण न करें। फिर शुभ्र शुभ्र का अर्थ है डीप होल पिट डीप एक्सकवेशन जो बहुत ही डीप है उसका एक कारण मैंने आपको बताया एक क्या होता है डीप होने के कारण वहां पर जाकर औषध संग्रहण करना यह ग्रहणकर्ता के लिए थोड़ा सा रिस्की हो सकता है संकट कारक हो सकता है धोखादायक हो सकता है और दूसरा यह अर्थ होता है कि शुभ्र जो है अगर वो डीप है तो वहां पर वात आतप ये जो नैसर्गिक वहां पर आवागमन होना चाहिए उन चीजों का स्पष्टम तो अर्थ इंदु मारूत ही है सोम का सूर्य का और वायु का जो सद्भाव वहां पर होना चाहिए नैसर्गिक रूप से वो नहीं होता है तो ऐसे जिस जगह पर वायु का आवागमन नहीं है ऐसे जगह आपने अवसर का ग्रहण नहीं करना चाहिए अभी कुछ पुराने किले कि जहाँ पर आज भी सुरंग है भूयार है डीप टनल्स है भूमि के नीचे अगर आप उन टनल्स में एक दस पंद्रह कदम के अंदर जाएंगे तो आपको एक ऐसी घुटन सी, एक सी सी। क्यों थी एक विचित्र तरह सी गंध आती क्यों आती क्योंकि हवा आत इनका वहां पर आना जाना एक्सचेंज नहीं होता है इस कारण से वो एक ठहरा वहां पर वो सारी चीजें जो है रुक गई है तो ऐसी जगहों से आदमी का जीवन नहीं चलता है जीवन क्या है अनुबंध नित्य गो चलता रहना चाहिए हा? जीवन चलने का नाम चलते रहु सुबह शाम इस तरह से गाना है जीवन चलने का नाम चलते रहु सुबह या श्याम तो शिवभ्र में क्या होता है इट इज अ डीप एक्सकवेशन और डीप इस प्रकार का वो स्थान होता है कि वहाँ पर जाना भी थोड़ा सा दुष्कर है या संकटों का आमंत्रण है और दूसरा वहाँ पर वात आतप इनका संचार नहीं होता इस कारण से वहां से औषधि ग्रहण करना ये उतना परिपुष्ट औषध न होने के कारण उसको छोड़ देना चाहिए वल्मीक वल्मीक का अर्थ मराठी में दे वारुड़ जो चीटियों का घर होता है एंड हिल होता है उसे वल्मीक कहा जाता है तो जहां पर वल्मीक जमा हुआ है तो वो कीटों से या इनसे दुष्ट है इसलिए ऐसी जगह से औषध ग्रहण नहीं करना चाहिए ऐसे कुछ स्थान उन्होंने बता दिए कि जहां पर आपने वर्ज करना चाहिए जिसमें से स्मशान चैत्य आयतन श्वब्र, वलक इसमें से चैत्य शब्द जो है वो आज संदर्भों से परे